माशाल्लाह जी, ये नजीब भाई ने काम किया है। तो बहुत ही ज़बरदस्त इन्होंने ये किचन की डिज़ाइनिंग की है और इसकी फ़िटिंग की है। देखें ना, इन्होंने ज़बरदस्त काम किया है। और ये बनाया है इन्होंने ओवन रखने के लिए। और अभी इसमें कुछ एक दो जो ये देखें, इसको इन्होंने जैक लगाकर सिस्टम को ऑन किया। और ये इसको बहुत ज़बरदस्त इनका ये काम है माशाल्लाह। चलिए।